क्या आपको भी हिचकी आती है? हिचकी तो सबको ही बोलते हैं, लेकिन इसे इंग्लिश में क्या बोला जाता है? आज की वीडियो में हम यही जानेंगे, हिचकी, डकार, आंख मारना, इन सबको इंग्लिश में क्या बोला जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे हिचकी आना। हिचकी आने को हम बोलते हैं हिकअप, हिकअप। नेक्स्ट, गुदगुदी करना, टिकल, टिकल। आंख मारना, विंक, विंक। उबासी लेना, यॉन, यॉन। नेक्स्ट आप देखेंगे डकार लेना, बर, बर।